नमस्ते। निसर्ग ऑर्गेनिक फार्म में आपका स्वागत है। आपका बहुत बड़ा प्यार है हमारे लिए। आप बहुत कमेंट करते हैं, बहुत प्रश्न पूछते हैं, इसके लिए आपका धन्यवाद। आज बारी बारी हर प्रश्न का उत्तर आपको देंगे। तो पहला जो एक लेडीज ने जो है हमको पूछा है कि एक 4 मंथ के बालक के ऊपर जो है वो अमृत बिंदु लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते। तो उसका उत्तर है लगा सकते हैं, लेकिन जो है वो 0 से लेकर 8 मंथ तक के बच्चों को जो है वो हमको कपाल पर नहीं लगाना है, नाक पर नहीं लगाना है, गले में भी नहीं लगाना है। उसको जो है वो हम छाती पे लगा सकते हैं। उसकी श्रेष्ठ जो होती है वहां पर लगाना है और बाद में पीठ पर लगाना है। और कब लगाना है? जब बच्चे को नहलाने से 1 घंटे पहले भी नहीं लगाना है, नहलाने के 1 घंटे बाद भी नहीं लगाना है, क्योंकि तब पानी जो है वो वहीं रुका रहता है। तो पानी जो इसमें पानी अड़ेगा इसको तो उसको जलन होगा। तो जब वो पूरा सूखा हुआ रहेगा तभी उसको लगाना है। तो ये प्रश्न का उत्तर है। आप ऐसे इसका उपयोग करें। नमस्कार।